अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम लोग आया ऑडी Q3 लेके। इसका टोटल सस्पेंसर का और सर्विसिंग का काम होगा। दोस्तों हम लोग पहले इसका सर्विसिंग का काम कर लेंगे। जैसे हम लोग पहले डेन नट खोल रहे हैं ऑयल निकालने के लिए। ऑयल निकाल लिया। ऑयल एकदम काला काला हो गया, एकदम काला हो गया। तो हम लोग डेन नट टाइट कर दिया। देखते हैं, साफ़ सफाई करना ज़रूरी है। जो कहीं भी काम कीजिए साफ़ सफाई ज़रूरी है। हम लोग देखो इसका, ये जहाँ पे मोबिल डालते हैं यहाँ पे लेकिन पूरा कचरा होता है, पहले साफ़ सफाई कर लेना अच्छा है। और इसका फ़िल्टर देखो कहाँ पे है। इसका फ़िल्टर छुप के रहता है, जो इसको नहीं आता है लेकिन ढूंढते रह जाएगा। देख लीजिए लोकेशन। इसको ये खोलना ज़रूरी है, तो इसको स्क्रू ड्राइवर से पेस्ट करने के बाद ये आराम से खुल जाएगा। पाइप को हटा के फ़िल्टर खोल दिया हम लोग। तो देख सकते हैं फ़िल्टर हम लोग चेंज कर लिया। लेकिन साफ़ सफाई ज़रूरी है, कुछ भी चीज़ करो साफ़ सफाई करना ज़रूरी है। हर एक वायरिंग चेंज करना ज़रूरी है। ऐसा नहीं जो अच्छा है ये है करके निकाल देना, ये बात सही नहीं है। जो भी वायरिंग है अच्छा से चेंज कर लो। 3 वायरिंग होता है, जैसे कि हम लोग चेंज कर लिया वायरिंग, और एक चेंज करना है। इसको चेंज कर लिया। फाइनली हम लोगों का वायरिंग चेंज हो गया। हम लोग अभी फ़िल्टर पुश करेंगे। अब पोजीशन में लगा देंगे फ़िल्टर को। पहले हाथ से फंसाने के बाद उसके बाद हम टूल्स यूज करेंगे, नहीं तो आड़ा टेढ़ा लग जाएगा। हम जैसा जो था वो फिट कर देंगे। कंप्लीट हो गया हम लोगों का। अभी ऑयल डालने का टाइम हो गया। इसमें ऑयल जाता है 4 लीटर, 4.5 लीटर ऑयल जाता है। सेंसेटिक, फुल सेंसेटिक ऑयल डालना है इस पर। गेज में देखो थोड़ा कम है, 4 लीटर पूरा डाला था, थोड़ा और कम है। हमको और 500 डालना है। देखा अभी गेज पूरा माप में आ गया ऑयल। अब एयर फिल्टर निकालना है हमको। एयर फिल्टर दिखाता है कैसे गंदा हो गया। दोस्तों एयर फिल्टर खुलने के बाद एक चीज़ ज़रूरी है, एयर फिल्टर जहाँ लगता है उधर अच्छा से साफ़ करना लेकिन ज़रूरी है, क्योंकि कचरा रहेगा फिर नया फिल्टर में फिर कचरा टान लेगा। हम लोग एयर फिल्टर चेंज कर लिया। हम लोगों का काम अभी एयर फिल्टर वाला जो काम है वो कंप्लीट हो चुका है। एयर फिल्टर हो गया, ऑयल फिल्टर हो गया। हम अभी इसका वाइपर ब्लेड चेंज करेंगे। इसका थोड़ा अलग ही सिस्टम रहता है, आप लोग तो जानते ही होगा शायद। हम 2 साइड का चेंज कर लिया। बहुत आसान है इसका वाइपर ब्लेड चेंज करना। हो गया कंप्लीट। अब पीछे का थोड़ा गड़बड़ होता है। पीछे का ये वाला नाट खोलने में थोड़ा तकलीफ होता है। कंप्लीट असेंबली आता है, ये अलग सिंगल वाइपर नहीं आता है। तो जैसा है हम लोग लाइन करके इसको लगाएंगे। इधर देखो पानी वाला जो नोजल है वो इम्पोर्टेंट है, ये इसको अच्छे से लगाना, ये गिर जाता है कभी नीचे। तो हम लोग लगा दिया जैसे भी है। हम लोग का कंप्लीट हो गया ये वाइपर ब्लेड काम। अभी हम लोग शुरू करेंगे सस्पेंसर का काम। टोटल जितना जो भी है हम लोग खोलेंगे। पहले जो नाट है उनको, वो गन से, हम लोगों का मशीन गन से नहीं खुलता है। जैसा भी है हम लोग पहले मशीन गन से खुलेंगे। अभी हम लोग मशीन गन से खोल रहे हैं। मशीन गन मारने से ये इलेक्ट्रिक वाला गन है,
ईयर गन भी आता है, तो मैं ईयर गन यूज़ नहीं करता हूँ, मैं इलेक्ट्रिक गन यूज़ करता हूँ, मेरे लिए कंफर्टेबल फील होता है ज़्यादा। जैसे कि एक चीज़ तो ज़रूर है, कुछ भी चीज़ अगर गन से नहीं खुल रहा है तो थोड़ा हाथ से ढील लूज करने का, उसके बाद खुलने से जो भी चीज़ गन अच्छा से चलता है, क्योंकि गन का प्रेशर उतना भी नहीं मिलता है, क्योंकि रास्ट पड़ जाता है, हम लोग रास्ट मार के भी काम करता है, फिर भी थोड़ा बहुत तो रास्ट रहता है, जो भी है हम लोग हाथ से पहले लूज कर लेंगे थोड़ा, उसके बाद गन से निकालेंगे। लेकिन ये जो काम है सस्पेंसर का, इसको हम लोग जो निकाल रहे हैं, इसको हम लोग का इधर धोड़ी बोलता है। तो इसको निकालने के लिए लेकिन बहुत सावधानी से काम करना पड़ेगा। जैसे इसको पहले नीचे करके हम लोग को स्टीयरिंग रैक को अलग करना पड़ेगा, क्योंकि उनमें जो वायरिंग रहता है, वायरिंग को सावधानी से खोलना है, नहीं तो वायरिंग टूट जाएगा, सब गड़बड़ हो जाएगा। देखो कैसा आहिस्ता आहिस्ता एकदम पोजीशन में लेना है, जैसा है। अब देख लो, अच्छा से देख लो कहाँ के क्या वायरिंग है, कैसे सिस्टम में खोलेंगे, वो भी करना ज़रूरी है, क्योंकि ये ज़्यादा हड़बड़ी का काम नहीं है। हड़बड़ी करेंगे तो इधर सब टूट फूट जाएगा। हड़बड़ी का काम बिल्कुल नहीं है, ये पूरा धीरे धीरे का काम करना पड़ेगा इसका। इसका जो है ऊपर का कवर, पहले एक कवर आता है फाइबर वाला कवर, उसको हम निकाल लिया। बहुत टाइट है, इसको भी हम पाइप से ही खोलेंगे, पहले लूज कर लेंगे। हाँ, उसके बाद आराम से गान मार के हम लोग खोल देंगे। देखो स्टीयरिंग रैक का लेकिन खोल रहा है, जो भी खोल रहा है ये स्टीयरिंग रैक का खोल रहा है। 3 बोल्ट होता है स्टीयरिंग रैक का, तो हम निकालने के बाद ये जल्दी से निकलेगा नहीं, क्योंकि इसके अंदर सॉकेट रहता है, 2 साइड ही सॉकेट रहता है इसका। हम स्क्रू ड्राइवर से इसको सॉकेट को पहले खोलना पड़ेगा, थोड़ा चापने से सॉकेट खुल जाएगा। देखो हम लोग और थोड़ा नीचे कर लिया, अब ये अलग हो गया सॉकेट से। इसको देखो अब कितना सावधानी से खोलना पड़ेगा, देखो एकदम सावधानी से निकालना पड़ेगा, नहीं तो टूट जाएगा। सॉकेट, अभी सॉकेट निकलेगा। हाँ, सॉकेट निकल गया। अब इसको अलग करना पड़ेगा, अलग करके पहले धड़ी को निकालने का है, उसके बाद स्टीयरिंग रैक को आहिस्ता आहिस्ता वायरिंग खोल के खोलना पड़ेगा, नहीं तो इसका वायरिंग का अगर सॉकेट एक बार टूट जाएगा, अब कैसे भी करके लगाओ, इसका लाइट का सिग्नल जो है आता ही रहता है। ये लाइट वाला सिग्नल जो है ज़्यादा नहीं है। स्टीयरिंग रैक लेकिन बहुत महंगा आता है, ये 1,75,000 का स्टीयरिंग रैक आता है फिर अंदाजा में, ओरिजिनल में। तो ये रैक को बिल्कुल सावधानी से करना पड़ेगा, और इसका वायरिंग सेट का गड़बड़ हो गया तो समझ सकते हैं आप। तो इसके धीरे से काम करो, एकदम आहिस्ता आहिस्ता, एकदम पोजीशन करके, हाँ कोई हड़बड़ी करके नहीं। ये पूरा काम जो है प्यार से करना पड़ेगा, कोई हड़बड़ी का काम नहीं है। जो भी है प्यार से करो, आहिस्ता करके लॉक खोल के, हाँ निकल गया आराम से। अब और एक सॉकेट निकालना है, इसको पीछे से खोलना ही सही होगा। पहले हम लोग WD-40 मार देते हैं। WD-40 मारने से जो भी रास्ट पकड़ा है वो रास्ट चला जाएगा, तो WD-40 पीछे से वो सॉकेट आराम से निकल जाएगा। अभी पहले थोड़ा WD-40 मार देता हूँ। लेकिन एक चीज़ तो है ही, पेनियम गाड़ी में काम करो तो हड़बड़ी नहीं चलेगा, इनमें पूरा प्यार से काम करना पड़ेगा, देख के काम करना पड़ेगा। जो भी है कि हड़बड़ी का काम हमेशा शैतान का होता है, हड़बड़ी का काम नहीं करना है, पूरा आराम से प्यार से काम करना है। जब तक खुल रहे भाई साहब, एक लाइक कर दो दोस्तों, हम सब्सक्राइब लाइक करते रहो, और जितना चाहे हम लोग को प्यार बांटते रहो।
हम आपके सामने ऐसे ही जो भी है सब काम करके दिखाए, प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाए। बस आप लोगों का दुआ चाहिए, आप लोगों का प्यार चाहिए। सपोर्ट तो आप लोगों का पहले से ही मिल रहा है। हम लोग खोल दिया जैसे भी। अभी इसको हम लोग लोअर आर्म को अलग करेंगे, क्योंकि लोअर आर्म का बूस्ट चेंज होगा। लोअर आर्म का बूस्ट पूरा कट गया है, नया बूस्ट लग के आएगा, लेद से आएगा, वो लेद वाला करता है। बहुत टाइट है, इसको पाइप से खोलना पड़ेगा। लाइक कर दो वीडियो को, और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करना, आप लोगों को विनती है। ये भी गन का प्रेशर लेता है कि देखता हूँ पहले। गन का प्रेशर नहीं ले पाएगा, इसको भी हम पाइप से ही खोलना पड़ेगा। थोड़ा लूज करने के बाद गान मार देंगे आराम से। इसको पूरा सावधानी से खोलना है, इससे स्लिप हो जाएगा तो लग भी सकता है। जैसे स्लिप होएगा तो पूरा पैर में लगेगा। वाह, बोलते ही बोलते मेरे ही पैर में लग गया। जैसे भी है सावधानी से इसको हटा के छोटा लेता हूँ। 1 मिनट खाली गोटी लगा के खोल लेता हूँ, सबसे सही रहेगा। जैसे भी हम अभी मशीन गन से खोल लेंगे। अभी हम लोग मशीन गन से इसको खोल दिया। हम अभी इसको लोअर आर्म को निकालेंगे। निकाल के ये लेद वर्क के लिए चला जाएगा। जैसे कि लेद वर्क होके आ गया, स्टीयरिंग रैक लेद वर्क होके आया, और लोअर आर्म का बूज भी नया लग के आया। हम लोग फिट कर दिया। वीडियो वो फिटिंग करने का उतना झमेला हम दिखाया नहीं, वीडियो दिखाया नहीं, क्योंकि फिटिंग तो खोलने का ही मेन होता है। फिटिंग तो कोई भी कर सकता है, खोलने का ही मेन होता है। हम खोलने का इसलिए प्रोसेसिंग दिखाया। अभी इस खोलने के बाद, सब फिट करने के बाद हम लोग का जो है स्कैन करना ज़रूरी है, तो हम लोग स्कैनिंग कर लेंगे पहले। जैसे कि आप लोग पहले वीडियो में देखा ही होगा, मेरे पास तो अतुल का स्कैनर है। इसमें लेकिन सब गाड़ी का काम होता है। मैं जैसे बोला था, सब गाड़ी, जितना भी प्रीमियम गाड़ी है, सब गाड़ी का काम होता है। अतुल स्कैनर अच्छा है, पहले से हम साजिश करते हैं। अतुल स्कैनर बहुत अच्छा होता है, सब गाड़ी के लिए एकदम परफेक्टली काम करता है। जो भी फॉल्ट है एकदम ऑटोमेटिकली सब कुछ हो जाता है। ऑटोमेटिकली रीड किया, ऑटोमेटिक आ गया मैट नंबर इसका। जो भी है आप लोगों के सामने स्कैन करते करते मैं कुछ बात कर देता हूँ, आप लोगों के साथ कुछ बात चीज़ कर लेता हूँ जो भी है। तो दोस्तों, मैं कहना यही चाहता हूँ, अभी हमारा नया नया यूट्यूब चैनल है। तो मेरे को बात करने का उतना तरीका नहीं है। जो भी है थोड़ा प्रॉब्लम तो है मेरा बात करने का, आप लोग थोड़ा मैनेज कर लीजिए। हम लोगों का साथ बना रहिए, वीडियो के साथ बना रहिए, देखिए शायद मेरा काम आप लोगों को पसंद आएगा देख के। तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी जैसा है आप लोगों को जैसा दिखाया वो हम मेरा मीटर में, लेकिन 2 लाइट सिग्नल आ रहा है, एक स्टीयरिंग का और एक चेक लाइट का। तो हम लोग अभी देखेंगे क्या क्या फॉल्ट है। पावर स्टीयरिंग का फॉल्ट आ रहा है, लेकिन हम लोग इरेज करेंगे। इरेज करने के बाद
अब देखो जैसे हम लोग उधर पूरा काम कर दिया, इरेज हो गया, सब लाइट चला गया। हम लोग बंद किया गाड़ी, फिर स्टार्ट करेंगे। देख लीजिए स्टार्ट हो गया, चेक लाइट चला गया, स्टीयरिंग लाइट चला गया, सब चला गया। वो जो एक लाइट जो ब्लिंक कर रहा है वो टायर का हवा नहीं है, वो यार व्हील प्रेशर सेंसर का है। जो एक चक्का में हवा नहीं है तो उसके लिए दिखा रहा है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे हम लोग का ये रेडी हो गया है गाड़ी। अभी कोई लाइट, कोई सिग्नल, कुछ भी नहीं है। टोटली ये काम हम लोगों का सक्सेस हो गया। तो दोस्तों मैं कहना ही चाहता हूँ, प्लीज़ हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हम लोग का वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।